बहुत ही छोटी स्मार्ट डोरबेल है मगर इसकी सिक्योरिटी बहुत ही हाई है। ये देखें जी, ये है हमारा कैमरा और ये है इसका रिसीवर। अब यहाँ फ्रंट पे आप देख सकते हैं इसका कैमरा है, चारों तरफ इसके सेंसर्स लगे हुए हैं। ये जो है इस कैमरे का रिसीवर है। अगर मैं इसको दिखाऊं तो इसमें देखें यहाँ पर USB दी हुई है। ये जो है इजी आपके जो मोबाइल चार्जर है उसके साथ कनेक्ट हो जाएगा। अगर इसकी फ्रंट की बात करें तो ऊपर इसमें माइक दिया गया है और नीचे जो है इसका जो बेल होगी, बेल का साउंड होगा, उसका स्पीकर जो है नीचे दिया गया है। जैसे ही आपके डोर पे आने वाला बंदा इस बटन को प्रेस करेगा, ये कैमरा उसकी तस्वीर लेके आपको उसका नोटिफिकेशन सेंड कर देगा। बैटरी टाइमिंग इसकी बहुत अच्छी है। एक बार चार्ज करने पे अच्छा खासा टाइम आपका ये निकाल देगा। मैं हूं जाजिब, टेक वीडियो रिव्यू में आपका वेलकम। आप लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन डोरबेल का जो है रिव्यू लेकर आया हूं। डोरबेल है जिसके अंदर कैमरा भी लगा हुआ है, जिसके अंदर माइक भी है, बहुत सारे फीचर्स हैं इसके अंदर। आराम से जो है हमारी तमाम मोबाइल डिवाइसेस के साथ कनेक्ट हो जाती है, हमारी कंप्यूटर के साथ कनेक्ट हो जाती है और बहुत सारे इसके अंदर जो है ऑप्शंस हैं। अगर इसके ऑप्शंस की बात करें हम तो यहाँ साइड में आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैं दिखाता हूँ आपको, इतने सारे ऑप्शंस इसके अंदर मेंशन हैं। जल्दी से आपको इसके ऑप्शंस बताता हूं और इसको अनबॉक्स करते हैं। ये जो है HD इमेजेस जो है आपकी कैप्चर करेगी डोरबेल जो है। 2-वे ऑडियो है इसके अंदर, यानी कि कोई भी आपके जो है डोर पर आएगा वो आपसे बात कर सकता है और आप जो है जहां पर भी बैठे हुए होंगे, इसका रिसीवर जहां आपके पास रखा होगा, आप वहीं से उसका रिप्लाई कर सकते हैं। वाईफाई कॉम्पेटेबल है, इजीली जो है आपके जो घर का वाईफाई है, ऑफिस का वाईफाई है, मोबाइल का वाईफाई है, उससे जो है ये डोरबेल कैमरा जो है कनेक्ट हो जाएगा। कैप्चर इमेज व्हेन डोरबेल प्रेस, जैसे ही कोई आपके डोर पे आएगा, इसकी जो बेल है उसको वो प्रेस करेगा तो उसकी जो इमेज है ये कैमरा कैप्चर कर लेगा और आपके मोबाइल के अंदर, आपके कंप्यूटर के अंदर नोटिफिकेशंस आ जाएगा और उसकी जो इमेजेस हैं वो आ जाएंगी। जो भी जितनी बार वो इसका जो बेल का बटन है वो प्रेस करेगा, जो कैमरा है वो इसकी HD इमेजेस कैप्चर करके और आपका जो मोबाइल फोन है उसमें भेज देगा या कंप्यूटर के साथ कनेक्ट हुआ हुआ है वहां पर भेज देगा। लॉन्ग बैटरी लाइफ है इसकी, अच्छी खासी बैटरी लाइफ है, अच्छी बैटरी लगी हुई है इसके अंदर। इसके साथ जो है क्लाउड स्टोरेज है इसमें, जो स्टोरेज कर रहा है ये क्लाउड बेस के ऊपर कर रहा है, कोई वायर वगैरह इसमें कनेक्ट नहीं हो रहा है। नोटिफिकेशन टू स्मार्टफोन्स, आपका जो स्मार्टफोन है, टैबलेट है, आईफोन है, कंप्यूटर है, जहां पे भी ये कैमरा कनेक्ट हुआ हुआ है, इसकी तमाम नोटिफिकेशंस उस डिवाइस के ऊपर आती रहेंगी। नाइट विजन, जी हाँ, इसके अंदर जो है नाइट विजन भी है। अगर रात में कोई आपके डोर पे आता है तो ये कैमरा जो है इजीली जो है उसकी इमेजेस को कैप्चर करेगा और जो है बिल्कुल क्लियर जो है उसकी इमेजेस नाइट मोड में भी आप लोगों को दिखाएगा। तो चलें जल्दी से इसको अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं किस तरह का ये डोरबेल कैमरा है। यहाँ से जो है इसको ओपन करते हैं हम। ये इसकी मैनुअल बुक है। अच्छा, अगर इसकी एप्लीकेशन की बात करूं तो ये जो टोया एप्लीकेशन है यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसके साथ जो है टोया के साथ ये इजीली कनेक्ट हो जाता है और आप कंप्यूटर के अंदर इंस्टॉल करें ये एप्लीकेशन या मोबाइल के अंदर इंस्टॉल करें। इसका iOS वर्जन भी है, एंड्रॉइड वर्जन भी है, कंप्यूटर वर्जन भी है। तीनों वर्जन के साथ ये एप्लीकेशन जो है इंस्टॉल हो जाती है। ये मैनुअल बुक इसकी हम साइड में रख देते हैं। जल्दी से हम कैमरा निकालते हैं इसमें से। ये इसमें साथ में एक पावर केबल आई है इसकी, इसको हम साइड में रख देते हैं। USB Type-C है ये जो है इसका रिसीवर है। अभी इसकी बात करते हैं और इसके साथ जो है ये दीवार के साथ जो हैंग होगा, ये इसकी एक ट्रे है साथ में। जो ये कैमरा जो है, ये डोरबेल जो है आपकी दीवार के साथ हैंग होगी। इसको भी साइड में रखते हैं। इन दो चीज़ों का काम है हमारा, ये देख लेते हैं हम। इसको यहाँ से ओपन करते हैं हम। ये देखें जी, ये है हमारा कैमरा और ये है इसका रिसीवर। अब ये किस तरह काम करेगा अभी मैं आप लोगों को बताता हूँ वीडियो के अंदर। बहुत ही छोटी स्मार्ट डोरबेल है मगर इसकी सिक्योरिटी बहुत ही हाई है। सब तरफ से आपको पहले इसको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ देख सकते हैं आप, ये जो है यहाँ से ये दीवार के साथ हैंग होगी। यहाँ फ्रंट पे आप देख सकते हैं इसका कैमरा है, चारों तरफ इसके सेंसर्स लगे हुए हैं। यहाँ पे जो है इसकी जो शीशे की स्क्रीन है वो लगी हुई है। नीचे आप देख सकते हैं इसका बटन लगा हुआ है। ये जो है इस कैमरे का रिसीवर है। अगर मैं इसको दिखाऊं तो इसमें देखें यहाँ पर USB दी हुई है। ये जो है इजी आपके जो मोबाइल चार्जर है उसके साथ कनेक्ट हो जाएगा। आप इसको मोबाइल चार्जर में कनेक्ट कर लें या फिर अपने कंप्यूटर में कनेक्ट कर लें या फिर जो है किसी भी पावर बैंक में कनेक्ट कर लें। अगर इसकी फ्रंट की बात करें तो ऊपर इसमें माइक दिया गया है और नीचे जो है इसका जो बेल होगी, बेल का साउंड होगा, उसका स्पीकर जो है नीचे दिया गया है। सबसे पहले हम अपने इस कैमरे की बात कर लेते हैं।
यहाँ नीचे आप देख सकते हैं इसका जो है यहाँ पे बटन दिया गया है, इसको मैं प्रेस कर रहा हूँ तो ये प्रेस हो रहा है। ये बटन कौन सा है, ये बटन प्रेस होने पर, जैसे ये बटन प्रेस होगा, ये जो है कैमरा इमेज कैप्चर कर लेगा जो भी बंदा आपके डोर पे आया है उसकी। जैसे ही आपके डोर पे आने वाला बंदा इस बटन को प्रेस करेगा, ये कैमरा उसकी तस्वीर लेके आपको उसका नोटिफिकेशन सेंड कर देगा। बहुत ही छोटा सा स्मार्ट बटन जो है यहाँ पे लगाया गया है। ये देखिए मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ, बहुत ही आराम से ये बटन प्रेस हो रहा है। कैमरा जो है इसका फुल HD कैमरा है, और अगर इसके वेट की बात करें तो बिल्कुल लाइट वेट कैमरा है। ये फुल HD कैमरा है, सेंसर्स इसके अंदर लगे हुए हैं, नाइट विजन इसके अंदर है, वाईफाई के साथ ये कनेक्ट हो जाएगा। बैटरी टाइमिंग इसकी बहुत अच्छी है, एक बार चार्ज करने पे अच्छा खासा टाइम आपका ये निकाल देगा। इसके अगर रिसीवर की बात करें तो रिसीवर में देखें यहाँ पे साइड बटन्स दिए हुए हैं। अगर मैं इसको यहाँ से करीब करके आपको दिखाऊं, साइड में आप देख सकते हैं कि 3 बटन्स हैं। एक जो बटन है वो पेयरिंग का है, एक बटन इसका वॉल्यूम का है, और जो थर्ड बटन है वो जो है इसके अंदर बेल के अंदर जो इसमें साउंड्स दिए गए हैं बेल के, उसको सेट करने का है। तो ये जो डोर बेल है ये 2 पार्ट्स पे जो है डिवाइड करी गई है। ये देखें इसके 2 पार्ट्स हैं, एक जो है कैमरा है इसके अंदर बेल के अंदर, और दूसरा जो है ये इसका रिसीवर है। रिसीवर आपके किसी भी रूम में लग जाएगा, जिस रूम में आप इसको लगाना चाह रहे हैं, घर में या ऑफिस में। और ये जो कैमरा है डोर बेल है, ये आपके ऑफिस के दरवाजे पे लग सकती है, आपके घर के दरवाजे पे लग सकती है, आपके रूम के दरवाजे पे लग सकती है, कहीं भी आप इजीली इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। एप्लीकेशन की अगर बात करूं तो ये जो कैमरा है टोया एप्लीकेशन के साथ कनेक्ट होगा। इस एप्लीकेशन का जो है एंड्रॉइड वर्जन भी है, iOS वर्जन भी है, और जो है PC वर्जन भी है। तो इजीली जो है ये एप्लीकेशन तीनों के साथ, तीनों डिवाइसेस के साथ आपकी कनेक्ट हो जाएगी। अगर इस डोर बेल के मैं प्राइस की बात करूं तो ये जो डोर बेल है ये मार्केट के अंदर तकरीबन आप ये समझें कि 7,000 से लेके 7,500 रुपए, 8,000 रुपए ऐसे सेल हो रही है। इसकी भी मुख्तलिफ अलग अलग क्वालिटी और वर्जन आते हैं। ये जो वर्जन है ये नाइट मोड के साथ है, नाइट मोड के साथ है, विदाउट नाइट मोड भी आते हैं। जो विदाउट नाइट मोड इसके वर्जन हैं वो आपको 4,500 5,000 का मिल जाएगा। ये वाला जो इसका वर्जन है नाइट मोड के साथ है, ये 7,500 से 8,000 रुपए, 7,000 रुपए, अलग अलग प्राइजेस अलग अलग शॉप्स पे हैं इसके। बहुत ही अच्छी डोरबेल है, और इसके जो फीचर्स हैं, इसकी जो सिक्योरिटी है, बहुत ही कमाल की इसकी सिक्योरिटी है। तो बिल्कुल मैं इसको जो है रिकमेंड कर रहा हूँ, आप लोग अगर इसको लेना चाहें तो बिल्कुल ले सकते हैं। और इसके बारे में, इस डोरबेल के बारे में मजीद भी अगर आप लोगों के कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट्स बॉक्स में मुझसे ज़रूर पूछिएगा। जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा आप सब लोगों के मैसेज का जवाब मैं ज़रूर दूंगा। एंड में वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, और अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर ज़रूर करिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।